न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन भारत की राजधानी का एक रेलवे स्टेशन है। भाई आपको सच बताऊं, यहाँ का आज मैं गया तो मेरे को काफी ज्यादा अजीब लगा कि ये छोटा सा पंखा इतने लोगों को हवा दे सकता है। और यहाँ पे मैंने देखा कि भाई पटरी के बीच में यहाँ पे बंदा बोतल चुन रहा है, इसको कुछ भी हो सकता है। वो बंदा ऐसे कोई मना भी नहीं कर रहा है। इसके आसपास पुलिस वाले भी थे, उन्होंने भी इसे मना नहीं किया। और यहाँ पे काफी गंदी स्मेल आ रही थी। भाई एक काम इन्होंने बहुत अच्छा किया, यहाँ पे एक्सकेलेटर लगा दिया, क्योंकि यार भारी सामान उठाने में काफी दिक्कत हो जाती थी लोगों को। और बाहर से न्यू दिल्ली स्टेशन काफी ज्यादा अच्छा लगता है। और यहाँ पे शायद कुछ काम चल रहा था अभी, और मैंने आगे जाके देखा तो यहाँ पे KFC और बाकी कुछ खाने का मिल रहा था। और उसके ठीक सामने था मेट्रो स्टेशन, और मेट्रो स्टेशन के ठीक सामने था न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन। न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन में अभी सुधार की थोड़ी बहुत जरूरत है। और यहाँ का ट्रैफिक तो भाई बहुत ज्यादा यहाँ पे ट्रैफिक लगता है।